आपने जरूर देखा होगा कि जब बल्ब या ट्यूबलाइट तोड़ी जाती है या फूट जाती है तब उनमें से हल्के से धमाके की आवाज़ आती है। तो क्या आपको पता है कि आखिर बल्ब या ट्यूबलाइट टूटने पर धमाके की आवाज़ क्यों आती है? तो चलिए आज हम जान लेते हैं कि बल्ब या ट्यूबलाइट फूटते वक्त उनमें से हल्के से धमाके की आवाज़ क्यों आती है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि आने वाले नई वीडियोस आप रोजाना देख सकेंगे। देखिए, इनकैंडेसेंट बल्ब में खास प्रकार की गैस भरी होती है, जैसे ऑर्गन और नाइट्रोजन का मिश्रण होता है। साथ ही अन्य गैसें जैसे हेलियम, नियॉन, क्रिप्टॉन, जेनॉन वगैरह भी गैसें हो सकती है। साथ ही सीएफएल बल्ब और ट्यूबलाइट में भी ऑर्गन और नाइट्रोजन का मिश्रण और अन्य गैस भी हो सकती है। साथ ही इनमें मर्क्यूरी वेपर भी होती है। तो देखिए, इन सभी इनकैंडेसेंट बल्ब में, सीएफएल बल्ब में और ट्यूबलाइट में जो गैसें भरी जाती है वो कम दबाव पर भरी जाती है, यानी इनमें जो गैसें होती है उनका दबाव बाहर की हवा की तुलना में कम होता है। उनका दबाव हवा के तुलना में 0.3% होता है। तो जब बल्ब या ट्यूबलाइट टूट जाती है तो बाहर के वातावरण की हवा उस कम दबाव वाले स्थान को भरने के लिए बहुत ही तेजी से अंदर प्रवेश करती है। तो हवा के इस तेजी से खाली जगह को भरने की प्रक्रिया में हल्के से धमाके की आवाज आती है। तो अब हम जान लेते हैं कि बल्ब में आखिर अलग अलग गैसों को क्यों भरा जाता है। देखिए, इस इनकैंडेसेंट बल्ब में ग्लो होने वाला जो फिलामेंट होता है, जो टंगस्टन से बना होता है, वो बहुत ही गर्म हो जाता है और जिससे उस धातु का इवेपोरेशन होता है, यानी वाष्पीकरण होता है, जिसके कारण बल्ब जल्दी खराब हो जाता है। तो इस इवेपोरेशन को कम करने के लिए इन अलग अलग गैसों को कम दबाव में भरा जाता है, जिसके कारण बल्ब की कार्यक्षमता बढ़ जाती है, बल्ब की उम्र भी बढ़ जाती है। और ये सभी गैसें निष्क्रिय यानी इनर्ट गैसें होती है, यानी कि एक किसी भी प्रकार का रिएक्शन वगैरह नहीं करती है। सीएफएल बल्ब और ट्यूबलाइट में भी इन गैसों को मर्क्यूरी के साथ भरा जाता है, क्योंकि मर्क्यूरी रोशनी को पैदा करने में मदद करती है। तो आपको पता चला होगा कि बल्ब या ट्यूबलाइट से फूटते वक्त हल्के से धमाके की आवाज़ क्यों आती है। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।